आप यकीन करें, मैं कुछ बातें कर लूँ आपसे। देखिए, शायद हमारा उम्मीद हमारी सारी दुनिया से खत्म हो जाए, पाकिस्तान से खत्म नहीं होगा। पूरी दुनिया से उम्मीद खत्म भी हो जाए, ये लफ्ज मेरा पूरा दुनिया को सुना दे। और यही मेरी बात नहीं, ये फलस्तीनी अवाम की आवाज में बता रहा हूँ। शायद हमारे उम्मीदें दुनिया से खत्म हो जाए, पाकिस्तान के अवाम से कभी भी हमारी उम्मीद खत्म नहीं होगी। अगर दुनिया साथ छोड़ेगी तो पाकिस्तानी अवाम फलस्तीनी अवाम को नहीं छोड़ेगी। ये जहन में रखना, ये बात, ये हमारा यकीन है, ये हमारा ईमान है, यही है।